हेलो एवरीवन, वेलकम टू एफ&डी फूड्स। और आज मैं बनाने जा रही हूँ ढाबे वाली कुल्हड़ की तंदूरी चाय, जो पीने में बहुत ही मज़ेदार लगती है और बारिश के मौसम में तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे ज़रूर बनाकर देखिएगा घर पे, जो बहुत आसानी से बन जाती है। और इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, हमारे पास कुल्हड़ होना चाहिए, जो आपको किसी भी शॉप पे आसानी से मिल जाएगा, चाय की शॉप पे। और या फिर आप किसी मिट्टी के बर्तन की दुकान से इसको ले सकते हैं। इसका होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी का फ्लेवर चाय में आएगा। और मैंने पानी लिया है, मैंने दूध लिया है डबल टोन 1 कप, चाय पत्ती ली है, शुगर ली है और इलायची ली है और अदरक लिया है 1 टुकड़ा। तो आइए हम बनाना चालू करते हैं तंदूरी चाय, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। आप पकौड़ों के साथ, बिस्किट के साथ इसको एन्जॉय कर सकते हैं। अभी मैंने एक पैन में पानी डाला है। और फ्रेंड्स, आप अगर टेस्ट में अपने हिसाब से चाय बना सकते हैं, जैसे आप बनाना चाहते हैं। और मैंने यहाँ पे 2 चम्मच के करीब जो है वो चाय पत्ती ली है। चाय पत्ती मैंने टाटा टी गोल्ड ली है। ये थोड़ी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर की होती है। जैसे ढाबे में हमें थोड़ी स्ट्रॉन्ग चाय मिलती है, मैंने उसी टाइप का उसको बनाने की कोशिश की है। मैंने यहाँ पे 2 इलायची के दाने डाले हैं। इससे जो फ्लेवर है चाय का बहुत अच्छा आता है। और ये आप ज़रूर डालिएगा। अदरक और इलायची से चाय जो है वो एकदम टेस्टी हो जाती है। तो मैंने अदरक यहाँ पे छील के डाली है, आप चाहे तो आप इसको कूट के भी डाल सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपने भी जब भी आप कभी लॉन्ग राइड पे जाते होंगे या सफ़र में जाते होंगे, तो आपने चाय पी होगी ढाबे पे, तो बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आता है इसका। और अभी आप देख सकते हैं कि मैं इसके अंदर शुगर ऐड कर रही हूँ, और मैं छोटे 2 चम्मच के करीब शुगर ऐड कर रही हूँ। और आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शुगर डाल सकते हैं, या फिर आप शुगर फ्री भी डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि चाय में उबाल आ चुका है। तो अभी हम इसका नेक्स्ट स्टेप फॉलो करेंगे। अभी मैं चाय में दूध डालने वाली हूँ। दूध मैंने डबल टोन लिया है, और मैं 1 कप दूध डाल रही हूँ। ये चाय थोड़ी स्ट्रॉन्ग होती है, तो जैसे कि मैंने 1 कप दूध और 1 कप पानी लिया है, बट ये बन के 1 कप हो जाएगी। अभी मैंने गैस ऑन किया है, और जो कुल्हड़ था उसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। फ्रेंड्स, हमें इसे जो है रेड हॉट होने तक अच्छे से सेकना है। और हमें इसको चारों तरफ से घुमाते रहना है, जिससे कि अच्छे से गर्म हो जाए। हम इसे 4 से 5 मिनट तक करने से ये हो जाता है। अभी जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरा कुल्हड़ बिल्कुल रेडी है। और अभी मैंने इसको एक स्टील के बर्तन में रख दिया है। और इधर मेरी चाय भी बिल्कुल रेडी है। अभी मैंने चाय को कप में छान लिया है। फ्रेंड्स, आप किसी ग्लास में या फिर लोटे में छानिएगा, जिससे कि आपको डालना ईज़ी रहेगा। तो अभी चाय हम इसके अंदर पोर करेंगे, और जो कुल्हड़ का जो टेस्ट है, जो मिट्टी का टेस्ट है, वो हमारी चाय के अंदर आ जाएगा। तो आप जैसे कि देख सकते हैं, मैंने चाय उसमें डाल दी है, और अब इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। तो यही एक प्रोसेस होता है, जिससे कि चाय का जो टेस्ट है वो तंदूरी हो जाता है। मिट्टी जो होती है वो, उसका जो फ्लेवर होता है वो चाय में आ जाता है। ये पीने में बहुत मज़ेदार लगती है। बारिश में आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और मुझे बताइएगा कि आपको ये चाय कैसी लगी। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अब इसमें उबाल आना धीरे-धीरे कम हो गया है, मतलब सारी चाय कुल्हड़ से बाहर निकल चुकी है। तो अभी हम इसको, कुल्हड़ को उल्टा करके जो बची हुई चाय है उसको निकाल देंगे। फ्रेंड्स, ये जो चाय है ये थोड़ी स्ट्रॉन्ग चाय होती है। और आप अपने हिसाब से आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आप कम स्ट्रॉन्ग पीना चाहते हैं। अभी मैंने चाय को कुल्हड़ में डाल दिया है, और मैं अपनी चाय को पकौड़ों के साथ एन्जॉय करने वाली हूँ। आप मुझे बताइएगा कि आपको ये चाय कैसी लगी?